बिहार कर्मचारी चयन आयोग पीएसएससी की प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए राहत भरी खबर है। आयोग ने 13 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट लेने की घोषणा की है। इसके लिए पाटलिपुत्र स्थित यूएनओ डिजिटल जोन टीसीएस आईओएन को परीक्षा केंद्र बनाया जाना संभावित है। आयोग के आने की पीएनएम मॉल के पास जो है वही आपको बनाया जाएगा। आयोग की ओर से टाइपिंग टेस्ट लेने की तैयारी को अंतिम रूप दिया जा रहा है। सेंटर पर लगभग 2000 अभ्यर्थियों की एक दिन में परीक्षा लेने की क्षमता है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए आयोग शारीरिक दूरी का पालन कराते हुए टाइपिंग टेस्ट आयोजित करेगा। टाइपिंग टेस्ट के लिए पहले ही अभ्यर्थियों को फॉन्ट स्पीड और लेआउट की जानकारी दे दी गई है। मालूम हो कि बीपीएससी में भर्ती निकाले 7 साल हो चुके हैं और पर्यावरण विभाग में वनरक्षी 693 है, सहायक अवर निरीक्षक 87 है, सहायक अवर निरीक्षक 78 है, सहायक उर्दू अनुवादक 96 है और आशुलिपिक 61 है। 7 वर्ष से अटकी है परीक्षा, होनी है 12,140 पदों पर नियुक्ति। आयोग की ओर से 2014 में जारी हुआ था परीक्षा के लिए विज्ञापन और अब 2021 में टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। तो ऐसे ही लगातार अपडेट के लिए अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो को लाइक कर फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।